हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय किचन। आज मैं लेके आई हूँ एक सुपर डिलीशियस रेसिपी, रेस्टोरेंट स्टाइल चिली पनीर। और गेस व्हाट, ये मेरा फर्स्ट ऑर्डर भी है, सो आई एम सुपर एक्साइटेड टू शेयर विद यू ऑल। सबसे पहले हम पनीर को क्यूब्स में कट करेंगे। अब उसमें ऐड करेंगे थोड़ा नमक, रेड चिली पाउडर, चिली फ्लेक्स और कॉर्नफ्लोर। सबको अच्छे से कोट करने के बाद 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे। फिर गरम तेल में उसे ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे। दूसरे पैन में थोड़ा सा ऑयल लेके गार्लिक, अनियन, कैप्सिकम को हाई फ्लेम पर टॉस करेंगे। फिर ऐड करेंगे सोया सॉस, रेड चिली सॉस, विनेगर और टमाटो केचप और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर वाटर फॉर दैट परफेक्ट ग्लॉसी टेक्सचर। लास्ट में हम फ्राई किए हुए पनीर को सॉस के साथ टॉस करेंगे और देखो क्या यार, मस्त शाइन और कलर आ गया है। तो गाइज, मेरा ये फर्स्ट ऑर्डर स्पेशल चिली पनीर रेडी हो गया। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना। सब्सक्राइब करना मत भूलना।